आज मोटू क्या अरे करने वाला ये है? लग क्यों नहीं रहा? हाँ, माफ कर दो भाई, मैंने देखा नहीं था। चल मैं तुझे अंदर बैठा देता हूँ। अरे यहाँ क्यों सो रहा है? चल अंदर सोना आराम से। अरे ये गेट तो लग ही नहीं रहा। क्या हो रहा है? इसे यहाँ रख देता हूँ। हाँ, अरे मम्मी बचाओ। अरे बाप रे। अबे तुझे गिरने के लिए मेरा पाइनएप्पल ही मिला था क्या? अबे हाथी के बच्चे, तूने पूरा खा लिया, मैं क्या खाऊंगा? भाई तुम सब अच्छे से पकड़े रहना, आज मैं पूरा पत्ता साफ कर दूंगा। अबे वो सब तो ठीक है, लेकिन तू मेरे ऊपर क्यों गिरा रहा है? गलती से गिर गया भाई, अब की बार से पक्का ध्यान रखूंगा। हाँ, ये सही है। क्या हुआ? अरे बाप रे, ये क्या कर दिया मैंने? ये क्या हो गया?